भाई ये क्या हो रहा है? अभी तो मैं व्लॉग स्टार्ट कर रहा था और अचानक समुंदर के बीच फंस गया हूँ। और टूट रही है, पानी अंदर आ रहा है। अगर कुछ नहीं किया ना मैं डूब जाऊंगा। भाई बोट बिल्कुल तोड़ चुकी है, पानी कंट्रोल से बाहर जा रहा है। ये बिजली बहुत पास गिर रही है, अगर यहीं गिर गई ना तो खत्म। मैं अकेला हूँ बस अभी। ये वेव सीधा मेरी तरफ आ रही है, अब बचने का कोई रास्ता नहीं दिख रहा, पर मैं रुकने वाला ना हूँ। अगर गिरना भी हुआ ना क्या। और अगर तुम ये व्लॉग यहाँ तक देख रहे हो ना तो प्लीज़ लाइक कर देना और सब्सक्राइब भी, ताकि मैं ऐसे और डेंजरस व्लॉग्स तुम्हारे ला सकूँ। मिलते हैं नेक्स्ट एडवेंचर में।